मैम आपका नाम? भावना सोमानी। भावना जी, क्या हुआ आपकी? मेरे राइट शोल्डर में पेन है। शोल्डर की वजह से यहाँ हाथ में पूरा दर्द आ जाता है एल्बो तक। ओके, ये आपको पेन कितने टाइम से? हो गया 2 महीने हो गए, 2 महीने से दर्द है। 2 महीने से दर्द। अच्छा, आपको हमारे क्लिनिक के बारे में कैसे? यूट्यूब में देखा। यूट्यूब में देखा। अच्छा, क्या इस पेन के लिए पहले कहीं और कायरोप्रैक्टर को दिखाया आपने? नहीं, मेरा पहले लेफ्ट साइड था, तब मैंने वाइजैग में वहाँ दिखाया था। वाइजैग मीन्स विशाखापट्टनम जी, वहाँ पे है, तो वहाँ मैंने दिखाया तो मेरा बेटर था। और अभी इतना टाइम नहीं मिल पा रहा था वहाँ पे मुझे, तो यहाँ मेरा पीयर है, तो मैं यहाँ आई तो फिर आपका यूट्यूब में देखा। तो आप वहीं पर ही? हाँ, मैं विशाखापट्टनम रहती हूँ। ये जो प्रॉब्लम है, इससे आपकी लाइफ में कुछ दिक्कतें आ रही? हाँ, अब थोड़ा बहुत भी हाथ ऊपर नीचे करने में दिक्कत होती है। काम करते हैं तो कोई सामान ऊपर नीचे रखना होता है तो थोड़ा प्रॉब्लम होता है। यहाँ पे दर्द है? हाँ, ये पूरा शोल्डर का ये पूरा दर्द हाँ, आ पूरा रहा है। दर्द है। ये यहाँ पे इस तरफ हाँ, ये है ना? एक बार आप खड़े होंगे प्लीज, इस तरफ घूम जाइए। तो अभी जो दर्द आ रहा है वो आपको ये दर्द आ रहा है? ये पूरा ओके। हाँ, ये जो सेट है अपना शोल्डर में पूरा। हाँ, ये होता है, फिर ये दर्द बढ़ते बढ़ते एल्बो तक चला जाता है। ठीक है। अभी अगर रात में दर्द होता है या जब कोई पास में नहीं है तो आप क्या इलाज लेते हैं? मैं खुद से ही हाथ को ऐसे ऐसे घुमाती रहती हूँ। फिर लास्ट टाइम ज्यादा पेन होता है तो फिर पेन किलर। कोई एलर्जी या कुछ? नहीं, कुछ नहीं। कोई एलर्जी नहीं। कोई ऐसी बात जो मुझे बताना चाहते हैं? कुछ भी नहीं। यहाँ दुखता है? रिलैक्स। रिलैक्स। सांस छोड़ो। टेबल को पकड़ेंगे साइड से। रिलैक्स। लूज। एक बार फिर से करते हैं। लूज। ये हाथ यहाँ रखिए, ये हाथ यहाँ रखिए। सीधा लेटिए। फाइन। पेनफुल? ठीक है। आप ठीक है? इस घुटने को मोड़े, नीचे वाला सीधा रखना है। आप पहले थोड़ा आगे आ जाए, और थोड़ा सा और। ये पाँव सीधा, इसको यहाँ फंसा है। ठीक है। ये हाथ में रिलैक्स। आपका हाथ दें, अपने हाथ को पकड़ लें, छोड़ना नहीं। लूज योर बॉडी। आगे आ जाए किनारे पे। सेम पोजीशन। हाँ, इसको मोड़े।
आपका हाथ कितना? ठीक है, गुड। कैसे लग रहा है अभी? ये दर्द था ना आपको, ये कम है अभी? इस तरफ घूमे, पैर नीचे ही रखना, चेंज, ये साइड हो गया, चेंज, यहाँ रखें, वो वाला हाथ यहाँ रखें, साइड नीचे, ठीक है। ये थोड़ा दर्द है, फाइन फाइन। एक बार गर्दन घुमाएं और चेक करें। अभी कम है, ठीक है। यहाँ दुख रहा है, हाथ में दर्द पहले से बेटर नहीं। रिलैक्स। क्या ज्यादा देर गर्दन झुका के बैठना पड़ता है? नहीं, कुछ वजन वगैरह उठाते हैं काफी देर तक? नहीं, पहले तो उठाते थे, अब तो नहीं उठाते। बच्चा हुए बड़े अच्छा, अब मुझे पता है कैसा लग रहा है। ऐसे बहुत बेटर, बहुत बेटर। आपके विशाखापट्टनम जैसा कुछ कर पाए? नहीं, बहुत अच्छा। थैंक यू। थैंक यू सर।